दोस्तों दिस इज मान फ्रॉम नेक्स्ट टेक फाइनर। तो व्यूअर्स मेरे पास मौजूद है जी इन्फिनिक्स का न्यू मॉडल इन्फिनिक्स 0X Pro। यहाँ पर इसके अंदर एक और मॉडल आ रहा है इन्फिनिक्स 0X न्यू, यहाँ पर जिसकी आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं वो है जी इन्फिनिक्स 0X Pro। यहाँ पर इसके मेन हाईलाइट फीचर की बात तो आपको इसके अंदर 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है विद 60x टेलीस्कोप जूम के साथ। आज हम यहाँ पे इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं इसमें मजीद हमें क्या क्या फीचर देखने को मिलते हैं। चलिए चलते हैं जी अनबॉक्सिंग की तरफ। अच्छा जी ये रहा जी इन्फिनिक्स 0X Pro का बॉक्स। यहाँ पर आपको 8GB रैम 128GB बिल्ट इन स्टोरेज लिखी हुई मिल जाती है। इसकी बैक साइड में हमें इसके कुछ हाईलाइट फीचर्स मिल जाते हैं। मैं इसकी पैकिंग को रिमूव कर लेता हूँ, फिर बताता हूँ इसके बैक पर हमें क्या क्या लिखा हुआ मिलता है। चलिए जी यहाँ से कटर से मैं कट करता हूँ इसकी पैकिंग को। तो ये ले जी, और यहाँ से मैं कर लेता हूँ पैकिंग को रिमूव। काफ़ी प्यारा बॉक्स है ब्लैक कलर का। यहाँ पर आपको देखिए शेड्स मिल रही है, एक्स के अंदर 0 वाइट है। और यहाँ पर बैक साइड पे हमें इसके कुछ हाईलाइट फीचर्स देखने को मिल रहे हैं, वो पढ़ लेते हैं कौन से हैं भाई। 8GB रैम 128GB हमें यहाँ पर इसकी मेमोरी मिल रही है। प्रोसेसर आपको यहाँ पर हीलियो G95 मिल रहा है, बूस्ट इंटेलिजेंस ड्यूल चिप। यहाँ पर आपको कनेक्टिविटी मिल रही है, GPS, वाईफाई, ब्लूटूथ नेटवर्क आपको यहाँ पर 3G, 4G और 2G मिल रहा है। आपको यहाँ पर बैटरी इसके अंदर मिल रही है वो है जी 4500 mAh। यहाँ पर डिमेंशन आ जाती है इसकी, यहाँ पर 7.8 mm। यहाँ पर आपको इसके अंदर सॉफ्टवेयर लेटेस्ट एंड्रॉयड 11 मिल जाता है। यहाँ पर डिस्प्ले आपको 6.7 इंच मिल रहा है, एमोलेड डिस्प्ले है, 120 हर्ट्ज फुल HD प्लस यानी कि डिस्प्ले है ये, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ हमें मिल रहा है। यहाँ पर आपको फ्रंट कैमरा मिल रहा है 16 मेगापिक्सल का विद ड्यूल फ्लैश लाइट। यहाँ पर आपको रेजोल्यूशन 1080 मिल रही है 2400 पिक्सल। बैक कैमरा यहाँ पर हमें 108 मेगापिक्सल मिल रहा है, OIS 8 मेगापिक्सल 5x प्लस 8 मेगापिक्सल ट्रिपल कैमरा विद आपको यहाँ पर क्वाड फ्लैश लाइट मिल रही है। यहाँ पर आपको इसमें सेंसर भी मिल जाते हैं, ये आगे जाके देख लेंगे कौन कौन से हैं। यहाँ पर आपको टेलीस्कोप जूम देखने को मिल रहा है 60x IOS। यहाँ पर आपको 108 मेगापिक्सल का अल्ट्रा नाइट विजन कैमरा यहाँ पर मिल रहा है, ड्यूल चिपसेट है, अल्ट्रा हाई स्पीड। यहाँ पर हम बॉक्स ओपन कर लेते हैं, देखते हैं अंदर हमें बॉक्स में क्या क्या मिलता है। मजीद फीचर की बात हम अंदर चल कर करेंगे। तो यहाँ पर जी मैं बॉक्स ओपन करता हूँ। ये लीजिए बॉक्स ओपन करने पे सामने ही मिलता है हमें फ़ोन इन्फिनिक्स 0X एक पैकिंग के अंदर। काफ़ी प्यारी पैकिंग हुई पड़ी है इन्फिनिक्स 0X। यहाँ पर आपको टेलीस्कोप जूम, अल्ट्रा नाइट विजन कैमरा, ड्यूल अल्ट्रा हाई स्पीड, वो सारे फीचर मिल जाते हैं। और बैक साइड पे देखें कैमरा, वाओ कमाल का कैमरा है। मेन कैमरा यहाँ पर मैं 108 मेगापिक्सल का देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपको 60x का टेलीस्कोप जूम मिल रहा है। इसको एक साइड रखते हैं, बॉक्स में हमें क्या मिल रहा है वो देख लेते हैं, बाद में इसके फ़ोन की तरफ आते हैं। तो यहाँ पर आपको इसके अंदर इसके कुछ EIM नंबर मिल जाते हैं। और यहाँ पर हम इसको ओपन करते हैं और जी यहाँ पर सामने ही मिलता है जी हमें चार्जर इन्फिनिक्स यानी कि 45 वाट का ये चार्जर है। कमाल हो गया। अंदर से आपको येलो पोर्ट मिल जाती है। यहाँ पे हमें मिल जाती है जी एक डाटा केबल, C टाइप डाटा केबल है। और यहाँ पर हम इसके अंदर ओपन करके देख लेते हैं हमें क्या मिलता है। वाह आपको कवर भी साथ मिल रहा है। जी हाँ काफ़ी क्यूट सा कवर है, ये देखें इन्फिनिक्स। और यहाँ पर सिलिकॉन कवर है और कलरफुल कवर है, ये ब्लैक का आपको स्क्रैच लगने से बचाएगा, ये आपके फ़ोन को काफ़ी प्रोटेक्ट करने वाला है। मज़ीद देख लेते हैं हमें इसके अंदर क्या मिलता है। और हमें इसमें एक एक्स क्लब का कार्ड मिल जाता है। एक्स क्लब एक सोशल मीडिया ऐप है जैसे कि फेसबुक, व्हाट्सएप, ये सब हैं। अच्छा जी मज़ीद बॉक्स में देख लेते हैं। और यहाँ पर हमें बॉक्स के अंदर एक सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है जिसकी वजह से हम सिम ट्रे को बाहर निकाल सकते हैं। मज़ीद बॉक्स के अंदर देख लेते हैं हमें, जिसको हम निकाल लेते हैं बाहर। इसके अंदर आपको एक विन फ्री फ़ोन्स मिल जाते हैं, एक्सपार्ट, ये भी आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। अकाउंट बनाना पड़ेगा आपको, फीस फ़ोन में नहीं आ रही। बस यही सारा सामान था। अब आते हैं हम अपने फ़ोन की तरफ, इसके डिटेल फीचर्स की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। यहाँ पर वो वक्त आ गया, हम इसकी पैकिंग को करने लगे हैं रिमूव और देखेंगे इसकी फ़र्स्ट लुक हमें कैसे मिलती है। तो यहाँ पर जी मैं यहाँ से पेपर कर लेता हूँ रिमूव। तो ऐसे इसको बाहर निकाल लेते हैं
ओह वाह, काफ़ी प्यारा फ़ोन है, काफ़ी यानी कि प्रीमियर लुक देखने को मिल रही है, काफ़ी मज़े का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैमरे, और यहाँ पर आपको ये स्टिकर भी हम इसका रिमूव कर लेते हैं। इसकी जो बैक है वो काफ़ी मुझे शाइनिंग में देखने को मिल रही है, काफ़ी मज़े की बैक है। फ़ोन के नीचे वाली साइड पे हमें यहाँ पर हैंड फ्री का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर हमें माइक मिल रहा है, सी टाइप चार्जिंग पोर्ट मिल जाती है, यहाँ पर हमें एक स्पीकर देखने को मिल रहा है, और यहाँ पर बिल्कुल प्लेन बॉडी। यहाँ पर आपको पावर बटन वाले बटन अप वाले बटन डाउन मिल जाता है, ऊपर वाली साइड बिल्कुल प्लेन मिल जाती है। और यहाँ पर जी हमें सिम ट्रे का ऑप्शन मिल रहा है। सिम ट्रे को बाहर निकाल लेते हैं, देख लेते हैं भाई हम इसमें कितनी सिमें डाल सकते हैं। सिम ट्रे को हम बाहर निकाल लेते हैं। तो व्यूअर्स, आप इसके अंदर यहाँ पर मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं, और यहाँ पर आप 2 सिमें डाल सकते हैं, यानी कि एट अ टाइम 2 सिमें और एक मेमोरी कार्ड आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसको दोबारा डाल लेते हैं इसके अंदर ऐसे जी करके। यहाँ पर जी आते हैं जी इसकी बैक साइड पे, यहाँ पर हमें इनफिनिक्स लिखा हुआ मिल जाता है, और यहाँ पर जी हम इसके पावर बटन को प्रेस कर लेते हैं और इसको कर लेते हैं जी ऑन। इनफिनिक्स पावर बाय एंड्रॉइड। यहाँ पे हमें कैमरा मिल रहा है, एक एलईडी लाइट हमें यहाँ मिल रही है। आप देख सकते हैं इसके डिस्प्ले की फास्ट लुक। यहाँ पर हमें इसका एमुलेट डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। यहाँ पर 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का डिस्प्ले हमें यहाँ पर मिल रहा है। यहाँ पर हम जाते हैं डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में, तो यहाँ पर हमारे नीचे स्क्रीन रिफ्रेश रेट, यहाँ पर आप देख सकते हैं 120 हर्ट्ज और 60 हर्ट्ज आप दोनों में कर सकते हैं। इनफिनिक्स के अंदर आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश का रेट देखने को मिल रहा है डिस्प्ले का, जो कि काफ़ी बेस्ट है। यहाँ पर आपको इसके अंदर 6.7 इंच की डिस्प्ले देखने को मिल रही है। 6.7 इंच की है, काफ़ी हैंडी है, इजीली हाथ में आ रही है मेरे। और इसका जो अगर मैं वेट की बात करूँ तो वेट ना होने के बराबर है, बिल्कुल लाइट वेट दिया गया है। यहाँ पर आपको फ्रंट पे ग्लास मिल रहा है, बैक पे भी ग्लास दिया गया है। ये जो इसकी फ्रेम है ये आपको यहाँ पर प्लास्टिक का मिल रहा है, बहरहाल ऐसा लग रहा है जैसे ये एल्यूमिनियम का है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो आपको 1080 डिस्प्ले रेजोल्यूशन देखने को मिल रही है 2400 पिक्सल के साथ। यहाँ पर आपको इसके अंदर 395 ppi डेंसिटी मिल जाती है। अगर आप मूवीज़ देखते हैं HD मूवीज़ चलेगी इसमें, काफ़ी कलरफुल, काफ़ी मज़ा आने वाला है आपको। यहाँ पर इसके मज़ीद फीचर्स की मैं बात कर लेता हूँ। आपको इसके अंदर एंड्रॉयड का लेटेस्ट सॉफ्टवेयर देखने को मिल रहा है, एंड्रॉयड 11, जो कि बिल्टन है। भर जैसे भी यानी कि आगे कोई सॉफ्टवेयर आता रहेगा तो ये ऑटोमेटिक ही अपग्रेड होता रहेगा। यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 11 के साथ XOS 7.6 देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपको इसके अंदर मीडिया टेक हीलियो G95 12 नैनोमीटर पे चिपसेट देखने को मिल रही है। यहाँ पर आपको इसके अंदर ड्यूल चिपसेट देखने को मिल रही है। आप यहाँ पर गेमिंग करें, गेमर के लिए तो ये बेस्ट है। यहाँ पर आपको इसके अंदर CPU ऑक्टा कोर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपको कोर्टेक्स A76 एंड आपको यहाँ पर 6 × 2.0 गीगाहर्ट्ज़ कोर्टेक्स A55 देखने को मिलता है। आपको यहाँ पर GPU इसमें मिल रहा है माली, जो कि गेमिंग के लिए बेस्ट है, G67 MC4। यहाँ पर आपको इसके अंदर 8GB रैम मिली है, 128GB बिल्ट इन मेमोरी मिल जाती है। बात करते हैं यहाँ पर इसके कैमरे की। जी हाँ, ये कैमरा फ़ोन है तो आपको कैमरे फ़ोन के बारे में भी बता दें इसका कैमरा कितना कमाल का है। की बात कर लेते हैं, कैमरे को हम ऑन कर लेते हैं। यहाँ पर हमें इसका मेन कैमरा जो बैक पे दिए गए 108 मेगापिक्सल का मिलता है। जी हाँ, 1.8 अपर्चर के साथ हमें यहाँ पर मेरा वाइड कैमरा। आगे हमें यहाँ पर इसमें 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है 3.4 अपर्चर के साथ। प्री स्कोप यहाँ पर टेलीफोटो, और यहाँ पर आपको 5x ऑप्टिकल जूम मिल रहा है, और यहाँ पर हमें इसमें 60x यानी कि हमें यहाँ पर टेलीस्कोप जूम देखने को मिल रहा है। आप यहाँ पर देखें, मैं इसको जूम करता हूँ, आप 60x तक का जूम कर सकते हैं। मून शॉट ले सकते हैं, तो हम इसमें मून का शॉट भी लेंगे। कितना जूम करके हमने इसमें मून के जो शॉट लिए हैं वो भी आपको बता देंगे। यहाँ पर आपको इसमें एक 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है 2.3 अपर्चर के साथ। कैमरे में जो जो फीचर मिल रहे हैं मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको शॉर्ट वीडियो का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, वीडियो का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। वीडियो में हम यहाँ पर जी 720 30 fps पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ पर हम इसमें 1080p 30 fps पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, और यहाँ पर आप 1080p 60 fps पर भी वीडियो इसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। व्यूअर, यहाँ पर आप इसके अंदर 4K वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ से आप जो बैकग्राउंड है वो ब्लर भी कर सकते हैं, क्लियर भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप इसके अंदर ब्यूटी भी ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। आगे आपको इसमें AI कैम मिल जाता है, आगे आपको इसमें ब्यूटी का मिल जाता है, पोर्ट्रेट है। ऊपर करेंगे तो आपको इसमें काफ़ी सारे फीचर मिल जाएंगे, वीडियो, AI, ब्यूटी, पोर्ट्रेट, सुपर नाइट, AR शॉट, स्लोमो भी आपको इसमें मिल जाएगा, प्रो, पैनोरमा, डॉक्यूमेंट्स, सुपर मैक्रो, टाइम लैप्स। यहाँ पर आपको सुपर मून का ऑप्शन मिलेगा। जी हाँ, सुपर मून आप जब इसको ऐसे करेंगे फुली यानी कि जूम कर सकते हैं। सुपर मून के मैं शॉट जो लूँगा वो आपको मैं इसमें दिखा दूँगा।
फ्रंट कैमरा हमें यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का मिलता है ड्यूल एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। यहाँ पर आपको 1080p 30 fps। व्यूअर्स यहाँ पर आपको इसके अंदर 3.5 mm जैक नीचे वाली साइड में मिल जाता है। हमें यहाँ पर इसके अंदर वाईफाई, हॉटस्पॉट, ब्लूटूथ यहाँ पर मिल रही है। NFC इसमें नहीं दी गई। USB आप इसको लगा सकते हैं, कोई भी आप इसको अंदर USB अटैच कर सकते हैं। 4500 mAh इसकी बैटरी है। साथ में हमें यहाँ पर 45 वाट का चार्जर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप इसको 15 मिनट में 40% तक आप इसको चार्ज कर सकते हैं। जी हाँ, 15 मिनट में आपका फ़ोन 40% तक चार्ज हो जाएगा। दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हमने अनबॉक्सिंग की है Infinix Zero X की। यहाँ पर मैं इसका रिव्यू करूँगा, टोटली इसके जो फीचर्स हैं वो लेके आऊँगा, कैमरे की इसकी सेपरेट से वीडियो ले आऊँगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।